ये है दुनिया की सबसे स्मार्टेस्ट बर्ड, जिसके सामने सांप भी कंफ्यूज हो जाता है, क्योंकि जैसे ही सांप को चिड़िया के अंडे मिलता है तो वो उसे डायरेक्टली निगल जाता है। लेकिन इस चिड़िया के अंडे को चाहकर भी कुछ नहीं कर पाता, क्योंकि पेंडुलिन टीट नामक ये चिड़िया अपना घोंसला पेड़ के टहनियों पे लटकता हुआ बनाती है, ताकि शिकारी चाहकर भी वहाँ तक न पहुँच पाए। अगर नशे में धुंध सांप वहाँ तक पहुँच भी जाता है तो उसे अंडा तभी नहीं मिलता जबकि अंडे घोंसले में ही होता है। ऐसा इसलिए क्योंकि घोंसले के अंदर दो एंट्रेंस होता है, जिसे दो अलग अलग जगहों पर जाया जा सकता है। जहाँ एक कमरा खाली होता है जो हमेशा खुला होता है, वहीं दूसरा कमरा स्पेशली अपने बच्चों के लिए बनाती है, जिसका एंट्रेंस हमेशा छिपा हुआ होता है, जहाँ उसके बच्चे सुरक्षित होते हैं, क्योंकि सांप को पता ही नहीं चलता कि वहाँ दूसरा कोई कमरा है। इसलिए तो मैंने कहा